सुनिएगा, आपको ऐसा लगे कि इस व्यक्ति का पूरा चरित्र चित्रण मैंने कर दिया है तो फिर बात मेरे पक्ष में होनी चाहिए कि राहुल की टूटी खाट आडवाणी से बेहाल लगते हो। अच्छा, राहुल की टूटी खाट आडवाणी से बेहाल लगते हो। मायावती के माया जाल मुलायम के शिवपाल लगते हो। और हालत तुम्हारी मध्यावती चुनाव जैसी है, बिना खांसी बिना मफलर ही केजरीवाल लगते हो। अच्छा, अगले की सूरत भी केजरीवाल जैसी है। केजरीवाल मैं बेहाल ही सही पर तुम्हें प्रशिक्षित बना दूंगा। संभालना पंक्ति के मैं बेहाल ही सही पर तुम्हें प्रशिक्षित बना दूंगा। मायावती की बौखलाहट का विक्षिप्त बना दूंगा। और मुझसे उलझने की कोशिश मत करना मैडम, केजरीवाल समझोगी तो शीला दीक्षित बना दूंगा।